जनाब वाली ये इस्लामाबाद पीछे रह गया और ये KPK की बॉर्डर शुरू हो गई है। KPK का ये हरीपुर डिस्ट्रिक्ट है और जनाब अब हम इस वक्त KPK में मौजूद हैं। बहुत आ रहा नीला फोटो ये जगह है हम जहाँ जा रहे हैं। ये ऑफ रोड ट्रैक है और मोटरसाइकिल पे हम जा रहे हैं। फरीद और मैं साथ हैं। फरीद मेरा दोस्त। ये इसके साथ एक शॉर्ट ट्रिप मेरा जो है वो इस्लामाबाद से यहाँ तक है और आगे जाते हैं, देखते हैं। फरीद ने काफ़ी तारीफ़ें की हैं। इससे पहले फरीद जो है वो मोटरसाइकिल चला रहा था, अब मैं मोटरसाइकिल चलाता हूँ और देखते हैं। फरीद साहब ने जो है वो हेलमेट भी अपनी बाइक के रंग जैसा लिया हुआ है। नीला भूतों से कुछ कबल जो है कुछ पहले ये जगह और क्या बात है भाई, क्या बात है। हाँ भाई कहाँ है वो डड्डू जो लाहौर में पकड़े गए? छुप गया डड्डू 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 डड्डू। ये वो डड्डू है जो लाहौर में पकड़ा गया, खाया गया लाहौर में। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। यहाँ पर मुझे खजूर के दरख्त नजर आए। इस तरह के इलाके में मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, पर खजूर के दरख्त हैं। ये बहुत डिफरेंट किस्म की चीज़ मैं देख रहा हूँ। सहराओं में मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, मैदानी इलाकों में खजूरों को एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, पहाड़ी इलाकों में यहाँ पर है ऊपर। आपको हम कैमरे जाते जाएंगे। बड़ा खूबसूरत जगह है। अभी हमने वहाँ जाना है। नीलो भूतो जो है वो भी आगे है।
चले मेरे ख्याल में निकलते हैं आगे। हाँ भाई, हमें तो ये खूबसूरत जगह मिली है, पानी का झरना है, इसी को हमने क्रॉस करना है। और ये जो वाइट आया हुआ है ना, मौसम है, अब इसको मैंने क्रॉस करना है। बेटा तेरा साइड पे हो ना, इसको मैं पैदल पहले क्रॉस कर रहा हूँ, फरीद फिर बाद में आएगा। ये फिसलन है यार। फरीद आ जाएगा। फरीद गुजर रहे हैं खूबसूरत से झरने में। जोर लगा, शाबाश शाबाश। ये खूबसूरत नज़ारा जो हम अभी क्रॉस कर रहे हैं। यार फरीद बहुत खूबसूरत जगह है यार। ये गाड़ी भी इसी चीज़ को क्रॉस कर रही है, फैमिली बैठी हुई है, तो इसलिए हम ज़रा अवॉइड कर रहे हैं। फरीद अब मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। इतना मुश्किल रास्ता इसने क्रॉस किया है, यकीनन दाद का मुस्तहिक है। हाँ भाई, कैसा रहा था? जबरदस्त, पाँव गीला हो गया। हाँ पाँव लगाया। चलो भाई, लगा देर दा। वाह वाह, खूबसूरत नज़ारे। और आगे आएंगे, आपके जो दोस्त हमें मज़ीद आगे मिलेंगे। शॉट है, पता नहीं कितना खूबसूरत शॉट बनाई है। बहुत प्यारा, बहुत प्यारा। तू नहीं आया ना इधर? लेकिन आप कितना खूबसूरत जंगल है ये, और इस्लामाबाद के इंतहाई करीब इतनी प्यारी जगह है जो हम खराब रोड्स की वजह से नहीं देख पाए। खराब रोड अच्छा हुआ नहीं, मतलब कि लोग यहाँ पे आए। अभी भी नीलो बुतो नहीं आया, और खूबसूरत नज़ारे अभी तक चल रहे हैं, और मुश्किल भी। ये देखें ना, ऑफ रोड ट्रैक किस तरीके से मुश्किल से चलते हुए हम। कई गांव आए, गुजर गए, नीलो बुतो नहीं आया। से नीचे पैदल है। हाँ, चल जा, जा आगे जा, आगे जा। बस यहीं की घड़ी कर, सेव करके। जनाब अली, फाइनली हम पहुंच गए हैं नीला भूतों। ये वो जगह है, ये मज़ार है, यहाँ पर लोग आते हैं। लेकिन यहाँ से आगे हम अब बाइक पे वैसे जाना चाहें तो जा सकते हैं, लेकिन हम रिस्क नहीं लेते। यहाँ से हम पैदल करेंगे आगे। जा रहे हैं फरीद और मैं। हाँ फरीद भाई, अच्छा फरीद जो है वो इस्लामाबाद में रहते हैं, लेकिन उन्होंने भी ये जगह नहीं देखी। लेकिन सजेशन उसी की है, फरीद की सजेशन है कि तो भाई यहाँ पे एक जगह है, नीला भूत हो जाते हैं। यार बात सुन, हम नीला भूत तो आए हैं, यहाँ कोई भूत वूत तो नहीं मिलेगा? हाँ यार, उस दिन भी तुमने मुझे वीर के पास डराया था कि इधर भूत वूत नजर आते हैं, तो मैं तो एक्साइटेड था यार, भूत नजर आए। अच्छा एक चीज़ जो है वो बड़ी गलत बात है कि ये यहाँ पे कचरा है। इतनी प्यारी जगह होने के बावजूद भी इस तरह की कचरे देख के बहुत अफसोस होता है। यकीन जाने ये बोतलें पड़ी हुई हैं, इतनी प्यारी जगह है यार। ये अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है
ये लोगों को खुद बावर करना होगा, वो खुद रियलाइज़ करना होगा कि हम कहाँ पे लैग कर रहे हैं। ऐसी इतनी प्यारी जगह देखें, कितनी ज़बरदस्त जगह, हम कहाँ से आए हैं एक्सप्लोर करने, और एक्सप्लोर करने के बाद अब हम यहाँ हैं। ओहो हो फरीद, पानी है तो दरख्त छलांग मारूं क्या? रुक जाना यार, 1 2 3। हाँ, ये शोर देखे पानी का फरीद साहब। बहुत प्यारी जगह, बहुत प्यारी जगह। बस ये हमारी बदकिस्मती है कि इतनी प्यारी जगह हम नहीं देख सके इस्लामाबाद में रहते हुए। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मौका दिया ये जगह देखने का। इंशाल्लाह भी इससे और भी तड़प बढ़ती है। हाँ, बहुत प्यारे इलाके हैं, लेकिन हम देखेंगे करीब होते हुए भी। तो अभी इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट में हर वीकेंड पे कोई ना कोई नई जगह एक्सप्लोर। अच्छा, ये लोग जो हैं यहाँ के मकामी अफराद इस पानी के इस झरने को क्रॉस कर रहे हैं। ये इनके लिए तो बहुत प्रैक्टिस है, रोज़ाना की प्रैक्टिस है। ये तलबा जा रहे हैं स्कूल से, स्कूल के तलबा जा रहे हैं। इस पानी यहाँ से आ रहा है और यहाँ से बहता हुआ आगे जा रहा है। नीलो भूतो चश्मा कोई यहाँ पर है क्या? चश्मा यही है, वहाँ से निकल रहा है। चलो भाई, ये आगे और अच्छा नज़ारा है। नीला वो तो वाकई खूबसूरत जगह है भाई। यहाँ जो नेचुरल माहौल है ना, वो बहुत ज़बरदस्त है। ये बकरियाँ चल रही हैं। ये देखा दोबारा खजूर का दरख्त आपने देखा, जिसका मैं जिक्र कर रहा था, यहाँ के मकामी अफराद। आसाम, चलो भाई आगे चले, और आगे चले। कितना घने दरख्त हैं, कितने घने दरख्त हैं। आपको शायद कैमरे में अंदाजा ना हो, रियल फील आपको